आज हम बात करेंगे बेनाड्रिल सिरप के यूज़ के बारे में, जिसका कंपोजिशन है डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट एंड इथेनॉल सिरप। जिसका उपयोग हम खांसी, सर्दी या गले में खराश हो तो करते हैं, या एलर्जिक रिएक्शन जैसे या सिम्टम्स जैसी समस्या हो, जैसे रनी नोज अर्थात नाक बहना हो, स्टफी नोज नाक बंद होना, स्नीजिंग छींक आना, या वेटरी आइज मतलब आंखों से पानी आने की समस्या हो, तो हम बेनाड्रिल सिरप का उपयोग कर सकते हैं। इसका उपयोग जैसे बच्चों में 6 साल से ऊपर 6 से 12 साल तक के बच्चे को हम 5 ml और 12 साल के ऊपर के बच्चे को 10 ml दे सकते हैं। इस दवा का उपयोग अपने डॉक्टर के सलाह पर ही यूज़ करें, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे स्टमक पेन, पेट दर्द, वोमिटिंग, उल्टी, नौजिया या नींद जैसी समस्या हो सकती है।